तो दोस्तों, आज जब रोहित भाई अपने खेत की सड़क को ठीक कर रहे थे कि तभी वहां पर सोनू भाई अपनी कार को लेकर आ जाते हैं और रोहित भाई से कहते हैं, रोहित भाई आज मैं न्यू ट्रैक्टर लेने जा रहा हूं, आप भी मेरे साथ चलो। तो दोस्तों, फिर रोहित भाई दिलों की धड़कन को खेत में पार्क करके सोनू भाई के साथ ट्रैक्टर शोरूम पर चले जाते हैं और कुछ देर सफर करने के बाद वे शोरूम पर पहुंच जाते हैं और एक ट्रैक्टर खरीद लेते हैं। तो दोस्तों, ट्रैक्टर देखने से पहले अगर आप नीशू भाई के सच्चे फैन हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर दो। तो दोस्तों, सोनू भाई महिंद्रा ट्रैक्टर खरीद लेते हैं। आपको ट्रैक्टर कैसा लगा कमेंट में जरूर बताना।